यह मौलवी अपने साथी को इस टायर के अंदर बैठाकर इस ठेले के पास ले आता है और ठेले वाले से कहता, कैसे दिए तरबूज? वह कहता है, आप रेट को छोड़िए, आप खाकर देखिए। तो वह उसे लेकर वहाँ खाता है। ये ग्राहक कहता है, तुमने मेरी तरबूज का टुकड़ा क्यों दे दिया? ठेले वाला कहता है, मैं दूसरा देख लूंगा, उन्हें दे दीजिए। उसका साथी उसे ठेले से तरबूज चुराने लगता है और उसे टायर में छुपाने लगता है। उसका साथी कहता है, टायर के अंदर रखने के लिए जगह नहीं है। तो वह कहता, एक दो और रख ले, और ठेले वाले को छोटा सा तरबूज देता है और ठेले वाला कहता है 5 किलो है और वह एक तरबूज देता है और अपने साथी को वहाँ से भगा देता है। बाद में इस मौलवी के साथ जो हुआ उससे पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में बताना इसका नाम। बाद में यह ठेले वाला जान लेता है कि इस मौलवी ने तरबूज चुराए।